So last time we discussed about the concept of valency and valence electrons. So write down some questions. What is the valency of an element having the electronic configuration 2, 8, 7? Now you have to tell for this element which is having the electronic configuration as 2, 8, 7. What is the valency of this element? Yes, Arshpreet. Chlorine. Yes. Chlorine. Valency kya hai beta iski? What is the valency of this element? Okay, ma'am, 1. The valency is 1. Why? Because it needs only 1 electron to complete its octet. So its valency is 1. Right? Okay, coming to the next is, now in this case you are given with a shell model. Ab unhone aapko ek shell model ke according jo hai wo diya hua hai. Center mein nucleus hai. Here it is 2 electron. Here 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and now for this you have to tell the valency. हाँ जी, इसके लिए आपने वैलेंसी बतानी है. यस धीरेन. मैम सेकंड शेल, मैम सेकंड शेल उसको कितने हैं? 8 है बेटा. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 इलेक्ट्रॉन. मैम आउटरमोस्ट शेल में कितने हैं? आप देखो कितने हैं बेटा. मैम 3 है ना? हाँ जी 3 है बेटा. मैम 3 होगी वैलेंसी. ओके, इट्स वैलेंसी विल बी 3. तो हमने पढ़ा हुआ है अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो 4 तक हैं तो वैलेंसी विल बी इक्वल टू द वैलेंस इलेक्ट्रॉन. ओके, सो हियर द वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आर 3, सो दैट मींस वैलेंसी विल बी इक्वल टू 3. ओके, इन दिस केस नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट इज, जस्ट अ मिनट बेटा. Okay, coming to the next question, if K and L shells of an atom are full, then what would be the total number of electrons in it? अब वो कह रहे हैं कि अगर आपकी K और L shells जो हैं वो दोनों full हैं, तो what will be the total number of electrons that are present? Yes, Diya. Ma'am, 10 electrons. It will be 10 electrons because in the K shell there will be 2 electrons and in the L shell there will be 8 electrons. Okay, so they both are filled. So that means इसमें पूरे के पूरे 2 electrons होंगे और उसमें 8 electrons होंगे. So it will be giving you the total of 10 electrons. Okay. Now next question. Na positive has completely filled K and L shell. Explain. You have to explain in case of Na positive, it is having fully K and L shell. How? इसकी K और L shells जो हैं वो completely fill हैं. ये कैसे होगा? Yes, Jocelyn. Yes, ma'am. Na positive has completely filled valence electrons because it has 2 and 8 electrons in its K and L shell. Na ion loses 1 electron, so it becomes stable. So it has completely filled valence electrons. Very good. If we talk about the electronic configuration of sodium, agar main sodium ki electronic configuration dekhu, to it will be 2, 8 and 1. So that means K shell mein 2 hai, L shell mein 8 hai aur M shell mein 1 electron hai. Now in order to obtain Na positive, agar mujhe Na positive chahiye, to iska matlab kya hai ki isne ek electron jo hai wo lose kiya hai. So the electron will go from the M shell. So for the Na positive ion, the configuration will be 2, 8. ये इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा. ओके, सो अब के शेल और एल शेल दोनों जो हैं वो कंप्लीटली फिल्ड हैं, राइट? सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू एक्सप्लेन फॉर दिस. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए, एन आयन M3 पॉजिटिव. आपके पास एक आयन है दैट इज M3 पॉजिटिव.
and it is having 10 electrons and 14 न्यूट्रॉन्स. इसमें 10 इलेक्ट्रॉन्स हैं और 14 जो है वो न्यूट्रॉन्स हैं. तो आपने इसका एटॉमिक नंबर और मास नंबर बताना है. यू हैव टू टेल जेड आल्सो एंड यू हैव टू टेल ए आल्सो. यस, हु विल टेल? अपरन मैम, एटॉमिक नंबर इज 13 एंड एटॉमिक नंबर इज 13. ओके, एंड मास नंबर? मास नंबर इज मैम 27. वेरी गुड. अब देखो ये एम थ्री पॉजिटिव कैसे बना होगा. दैट मीन्स जो एम है उसने अपने तीन इलेक्ट्रॉन्स लूज किए होंगे. ओके, आफ्टर लूजिंग द थ्री इलेक्ट्रॉन्स इट विल बी फॉर्मिंग एम थ्री पॉजिटिव. तो दैट मीन्स तीन इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद इसमें 10 इलेक्ट्रॉन्स रह गए हैं. सो अगर मैं काउंट करूँ तो इनिशियली एम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? 13 इलेक्ट्रॉन्स होंगे विद द एम. M के पास आफ्टर लूजिंग दीज थ्री इलेक्ट्रॉन्स इट फॉर्म्स 10 इलेक्ट्रॉन एंड द कैटायन M3 पॉजिटिव. तो हमें ये पता है कि जो हमने Z देखना है, जो प्रोटॉन्स देखने हैं वो न्यूट्रल में देखने हैं. तो न्यूट्रल में 13 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो 13 ही प्रोटॉन्स होंगे आपके. ओके, सो Z हमें पता चल गया. अब A की वैल्यू 13 प्लस 14 सो दैट इज 27. ओके, so this is how we are going to calculate. Is this clear beta? हाँ जी, is this clear? यहाँ तक समझ आया? Okay, write down the next question. You are given with an element. आपको एक element given है. Z. You have to find out the protons, neutrons and electrons. आपने P, N और electrons बताने हैं इसके सबसे पहले. Then you have to write down its configuration, electronic configuration. This is the second question. The third question, you have to write down its valency. And the fourth thing is, you have to write down its formula when it reacts with hydrogen and carbon. तो जब ये हाइड्रोजन और कार्बन के साथ रिएक्ट करेगा तो आपने इसकी क्या बतानी है, फॉर्मूला ऑफ द कंपाउंड भी बताना. यस, हु इज गोइंग टू आंसर नाउ? ओके, यस धीरेन. यस मैम. हाँ जी मैम, द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स एंड इलेक्ट्रॉन्स आर 8. प्रोटॉन्स एंड इलेक्ट्रॉन्स आर 8, वेरी गुड मैम. एंड द नंबर ऑफ neutrons are mam 8. 8, 16 minus 8, that will be a. Aage electronic configuration. Diren, okay, chalo Jasleen deti answer. Yes Jasleen, electronic configuration. 2.8.6. 2.8.6. This you are saying, बेटा? Yes, ma'am. ये बेटा आपने कैसे बताया? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो हम एटॉमिक नंबर के बेसिस पे लिखते हैं. 2.6, सॉरी. वेरी गुड, 2.6. ठीक है, ये याद रखना है. कॉन्फ़िगरेशन जो है वो हमेशा एटॉमिक नंबर देता है. सो इट्स कॉन्फ़िगरेशन विल बी 2.6. नेक्स्ट, कमिंग टू द नेक्स्ट इज वैलेंसी. हाँ जी अर्शप्रीत बोलिए बेटा. यस अर्शप्रीत, व्हाट इज द वैलेंसी ऑफ दिस जेड? 2. वैलेंसी इज 2, वेरी गुड, बिकॉज इट नीड्स 2 इलेक्ट्रॉन टू कंप्लीट इट्स ऑक्टेट. यस दिया. हाँ जी बेटा, इट्स कंपाउंड विद हाइड्रोजन. मैम, व्हेन इट रिएक्ट्स विद ZH2, इट्स कंपाउंड विद वाटर, इट विल बी ZH2. ओके, H2 पहले लिख लेते हैं क्योंकि आपको रफली आइडिया है कि ये वाटर है. तो वाटर का फॉर्मूला H2O होता है और हमेशा के टाइम्स पहले लिखे जाते हैं, नाइन्स बाद में लिखे जाते हैं. ओके, तो इट विल बी H2Z. ओके, यस रमनी.
with carbon हाँ जी रमनीक बोलिए कार्बन के साथ क्या होगा इसका मैम CZ2 हाँ जी CZ2 वेरी गुड तो कार्बन का और यहाँ पर अगर आप Z का देखो कार्बन इज हैविंग 4 वैलेंसी Z इज हैविंग 2 वैलेंसी तो जब आप इसको क्रिस क्रॉस करोगे यू विल बी गेटिंग C2Z4 और जब आप इसको राउंड ऑफ करोगे कट करके ओके सो यू विल बी गेटिंग CZ2 तो अगर रफली हम देखें तो हमें पता है कि 8 एटॉमिक नंबर ऑक्सीजन का होता है तो Z की जगह O आ जाएगा इट विल बी H2O एंड सेकंड में भी जब आप Z की जगह O लगाओगे तो इट विल बी CO2 ओके नाउ सिमिलरली राइट डाउन वन मोर राइट डाउन एन एलिमेंट X हैज प्रोटॉन्स 13 अब आपके पास एक एलिमेंट है X और उसमें प्रोटॉन्स जो हैं वो 13 हैं देन इलेक्ट्रॉन्स भी 13 है एंड न्यूट्रॉन्स इट इज 14 यू हैव टू आंसर द क्वेश्चन यू हैव टू फाइंड आउट द एटॉमिक नंबर एक्स का एलिमेंट आइडेंटिफाई करना है कि ये कौन सा एलिमेंट है सो दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन विल बी आस्ड ओके आपने इसकी वैलेंसी बतानी है और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स भी What type of ion it will form? Cation होगा, anion होगा, okay? चलिए, ये सारी चीजें बतानी है आपने. Now who is going to tell all these things? Yes, Pranay. बोलिए Pranay. Ma'am, 13 is atomic number. 13 is the atomic number. मैंने mass पूछा बेटा, हमें A चाहिए. A is atomic mass. I'm 27. It will be 27. Okay. So 13 plus 14, it is going to give you 27. Next, beta, element. Aluminium. It is aluminium. Very good. Valency kya hogi beta iski? Its valency will be? Ma'am. हाँ जी क्या हाँ जी थ्री वेरी गुड क्योंकि जब हम इस 13 को खोल के लिखेंगे तो इट विल बी 283 और हमें यह पता है कि वैलेंसी इज इक्वल टू वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स इफ द वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आर 4 तो यहाँ पर आपकी जो वैलेंसी है और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं ये दो बोथ आर सेम दैट इज इक्वल टू 3 ओके चलिए नेक्स्ट बताओ बेटा इट विल बी आयन कौन सा आयन होगा कैटायन होगा के एनायन होगा ओके दलजीत यस बेटा इट विल बी अ कैटायन और एन आयन दलजीत दलजीत चलो एनी हाउ यस रमनी मैम कैटायन इट विल बी अ कैटायन ठीक है आफ्टर लूजिंग दीस थ्री इलेक्ट्रॉन्स इट्स कॉन्फिगरेशन विल बी 2-8 तो एल्युमिनियम क्या बनाएगा कैटायन बनाएगा 3+ ओके सो दिस इज अबाउट योर आंसर्स नाउ लेट्स डू वन मोर न्यूमेरिकल मतलब वन मोर क्वेश्चन ऑफ दिस टाइप And then we will be moving to the next topic of isotopes. ठीक है? तो एक last question करते हैं. So in this question you are given with some of the elements A, B, C, D and E. And you are given with their mass numbers. आपको A given है इनका. Their mass number is given to you 3, 9, 11. Then this is 19 and this is 23. Okay.
then their atomic number is given to you, Z, that is 2, 4, 5, 9, 11. Okay. So the first question is, how many electrons are present in B? How many electrons are present in B? B mein kitne electrons hain? Yes, Jasleen. Number of electrons, 2. Number of electrons is? Number of electrons in B is 4. 4. Very good. See, Z is giving you the number of electrons. So, yahan par Z jo hai, wo kya hai? 4 hai. Okay, next question. Which is an inert gas? Isme se kaun si jo hai, wo aapki inert gas hai? Daljeet? Ma'am, inert gas ka meaning nahi pata. Hanji? Ma'am, ek bar inert gas ka meaning bata do. Inert gases, they are the gases that don't take part in the chemical combination. They are having their fully filled shells. K, L, M, N shells are filled. Hogi. Isme se kaun si aapko inert gas lag rahi hai? Okay, you can mute yourself, Dalji. Yes, Dia. Ma'am, A. A. A is an inert gas. अब ये पता कैसे चलेगा? देखो आपने लिखनी है सबकी electronic configurations. So start from 2. ठीक है? जब आप 2 की लिखोगे तो K shell में 2 electrons आएंगे. इस B वाले की लिखोगे तो it will be 2, 2. C वाले की लिखोगे it will be 2, 3. Then it will be 2, 7. Then it will be 2, 8 or 1. ठीक है? तो मैंने सबकी लिख दी हुई है यहाँ पर. तो आप देख सकते हो कि जो एक शेल है, फिल्ड शेल जो है वो किसकी है? सिर्फ एक ही. यहाँ पर भी अभी अकोमोडेट हो सकते हैं क्योंकि हमने यहाँ तक 8 तक जाना है इन तीनों में. हेयर ऑल्सो ये दोनों फिल्ड हैं, बट ये जो है दैट इज नॉट कम्प्लीटली फिल्ड. सो योर करेक्ट आंसर इज ए. विच एलिमेंट हैज 12 न्यूट्रॉन्स? इसमें से कौन से एलिमेंट के 12 न्यूट्रॉन्स हैं? अपरन मैम, ई एलिमेंट. हाँ जी मैम, ई एलिमेंट. ई ए बी सी डी ई. मैम ई हैज 12 न्यूट्रॉन्स. ई, वेरी गुड. ई हैज 12 न्यूट्रॉन्स. तो हम न्यूट्रॉन्स कैसे निकालते हैं? ए माइनस जेड करके. सो इफ यू डू ए माइनस जेड फॉर ई, सो यू विल बी गेटिंग द 12 न्यूट्रॉन्स. ठीक है? कमिंग टू द नेक्स्ट इज, Which atom will form a negatively charged ion? इसमें से कौन सा एटम जो है वो negatively charged species form करेगा? Which will be an ion from these? Yes, Dhiren. इनमें से कौन सा आपका anion होगा? Ma'am, 27 D. It will be D. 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 Yes, ma'am. D for dog. Okay. Yes, ma'am. D. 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 C. Excuse me, ma'am. हाँ जी बेटा. ma'am, जो A है वो उसका atomic number 2 है, तो उसे helium होना चाहिए ना? हाँ जी, वो helium है. तो ma'am, helium का mass तो 4 होता है, लेकिन यहाँ पर round off करके उन्होंने approximate दिया हुआ है table में. ठीक है? Okay, क्योंकि ये हमारे points में values आते हैं, तो हम उनको आगे एक point आगे एक point पीछे round off कर सकते हैं. ठीक है? Exact values नहीं होती हैं हमारे पास. तो इफ यू सी, ये तो इनर्ट गैस है, ये तो कंबाइन करेगी नहीं. ओके, सी हियर 1, 2, इन दोनों के केस में जो आपके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं वो 4 से कम है, तो दैट मींस दे विल बी लूजिंग इंस्टेड ऑफ गेनिंग. सो दीज बोथ विल बी कैटायन एंड ऑल्सो दिस वन इट विल फॉर्म कैटायन. तो हमारे पास यही बना है जो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो गेन करेगा, सो इट विल फॉर्म एन आयन बिकॉज इट ओनली नीड वन इलेक्ट्रॉन टू कम्प्लीट इट्स ऑक्टेट. ओके, लास्ट क्वेश्चन, Which atom will form a cation with one positive charge? इसमें से कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो कि cation बनाएगा with one positive charge? Yes, Jasleen. E element will form one positive. E element after losing this one electron, it will be having the electronic configuration 2, 8. बाकियों में अगर इसको लूज करना पड़ेगा तो इसको 3 करने पड़ेंगे, इसको 2 लूज करने पड़ेंगे. ओके, सो ओनली ई एलिमेंट इज देयर व्हिच विल बी हैविंग अ
the cation with one charge, one positive charge. Okay, so this is all about the numericals of valency and valence electron. So in this way, the questions can be asked to you, okay, in the exams. Now we are moving to the next topic of isotopes. So you are having some of the idea. We have discussed this also in case of the theories. Dalton atomic theory में मैंने आपको बताया था कि जो theory है वो isotopes के case में fail हो जाती है. Okay. Now we will be understanding what is the meaning of an isotope is actually, right? You know there are different atoms, right? Different elements and different elements के different atoms होते हैं. Okay. So in general हम यहाँ पर isotopes क्या हैं? Isotopes they are the atoms. हम यहाँ पर atoms लेते हैं same element के. हमारा element same है यहाँ पर. We are not changing the element. If I'm talking about hydrogen, then that means my element here is hydrogen. ठीक है? तो hydrogen के हम different atoms की बात करेंगे. Okay? So here the atoms of the same element we will be taking that are having the same atomic number. They are having the same atomic number, but कहाँ पर differ कर जाएंगे ये? But they will be having different atomic mass, or they will be having different mass number. इनके जो mass numbers हैं, वो different हो जाएंगे. Okay? So that means in general मैं क्या कह रही हूँ कि अगर मैं hydrogen की बात कर रही हूँ, तो यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि hydrogen के तीन अलग-अलग atoms की बात कर रहे हैं हम. Okay? If I'm talking about hydrogen, I'm talking about the three different atoms of hydrogen. Now they all are having the same Z. सबकी Z की value same है. तो we know कि hydrogen के case में जो Z की value होती है वो one है. तो अगर मैं ये कह रही हूँ कि इन सबके case में जो hydrogen का Z है वो same है, ठीक है? तो हम ऐसे represent कर सकते हैं इनको. But they are having the different A. A is mass number. अब इनके masses जो हैं वो different हो जाएंगे. Okay? तो mass number में एक का मास होता है वन, एक का मास होता है टू और एक का मास होता है थ्री. इज दिस क्लियर? तो यहां पर मैंने हाइड्रोजन सेम एलिमेंट है, हाइड्रोजन ही है सब में, बट यहां पर मैंने हाइड्रोजन के तीन अलग अलग एटम्स की बात की है जिनकी जेड की वैल्यू सेम है बट देयर ए वैल्यू इज डिफरेंट. ओके, अब आप सब में देखो, सबके इलेक्ट्रॉन सेम है, दे ऑल आर हैविंग इलेक्ट्रॉन्स वन. They all are having protons one. सब में protons भी same हैं. But यहाँ पर सब में क्या different है? Number of neutrons. Number of neutrons they are different in each the cases. ठीक है? यहाँ पर neutron zero हो जाएगा. One minus one is zero. यहाँ पर two minus one is one. And here three minus one is two. Okay? यहाँ तक clear हुआ बेटा पहले? Is this clear? तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटोन सेम है बट क्या चीज में फर्क आ रहा है? दे आर हैविंग द डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. नाउ वी हैव गिवन देयर डिफरेंट नेम्स. जो ये वाला आइसोटोप होता है, अब ये तीनों क्या हैं? दीज थ्री दे आर द आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन. अब ये तीनों क्या बन गए हैं? ये हाइड्रोजन के आइसोटोप्स बन गए हैं. तो इफ आई आस्क्ड अबाउट द हाइड्रोजन आइसोटोप्स, सो इट विल बी प्रोटियम. जो सबसे पहले वाला होता है वन वन वाला, डेट इज कॉल्ड एज प्रोटियम. जो टू वन वाला होता है, डेट इज कॉल्ड ड्यूटीरियम. द थर्ड वन, द थ्री वन, डेट इज नोन एज ट्रिटियम. ओके, सो दीज आर द थ्री डिफरेंट आइसोटोप्स ऑफ हाइड्रोजन. तो दैट इज प्रोटियम, ड्यूटीरियम एंड ट्रिटियम. ठीक है, तो अगर आपसे हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप्स पूछे जाते हैं तो वो कौन कौन से हैं? प्रोटियम है, ड्यूटीरियम है, ट्रिटियम है, जिसमें प्रोटियम में प्रोटोन वन है. ठीक है, इसमें जो प्रोटोन है दैट इज आल्सो वन, उसमें भी प्रोटोन जो है वो वन है. सब में इलेक्ट्रॉन्स प्रोटोन सेम है बट दे डिफर इन द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स. सिमिलरली फॉर द क्लोरीन, क्लोरीन की तरह, ठीक है, ये हाइड्रोजन की तरह भी हमारे पास क्लोरीन के भी दो आइसोटोप्स एग्जिस्ट करते हैं. द फर्स्ट आइसोटोप इज 35 and the second isotope is 37. Okay,
तो क्लोरीन के भी हमारे पास दो आइसोटोप्स हैं, 35 एंड 37 आइसोटोप्स ऑफ क्लोरीन दैट एग्जिस्ट। तो ये दो आइसोटोप्स क्लोरीन के हैं। सिमिलरली वी आर हैविंग द आइसोटोप्स ऑफ कार्बन। अब आप देख सकते हो दोनों में जेड सेम है, कार्बन का भी हमारे पास आता है, कार्बन का एक 12 है और एक 14 आइसोटोप है। ओके, देयर इज वन आइसोटोप ऑफ 12 एंड वन आइसोटोप ऑफ 14 एंड यू नो फॉर द कार्बन द एटॉमिक नंबर इज 6। दीज बोथ आर द आइसोटोप्स ऑफ कार्बन। सिमिलरली फॉर द आइसोटोप ऑफ ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन के हमारे पास तीन आइसोटोप्स आते हैं, 16, 17 एंड 18। ठीक है, तो Z सब में सेम है, यू कैन सी यहाँ पर दोनों नीचे 17 है, यहाँ पर दोनों नीचे 6 है, वहां पर दोनों नीचे 8 है और हेयर 1। ओके, सो आई हैव गिवन यू द फोर एग्जांपल्स ऑफ द आइसोटोप, यू कैन राइट डाउन एनी वन। हाइड्रोजन की लिख सकते हो, क्लोरीन की लिख सकते हो, कार्बन की लिख सकते हो और यू कैन राइट डाउन फॉर द ऑक्सीजन ऑल्सो। नाउ इफ वी वॉन्ट टू समराइज द केमिकल प्रॉपर्टीज और द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दीज आइसोटोप्स, ठीक है, कि ये आइसोटोप्स की क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं। नाउ आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट दीज आर द इलेक्ट्रॉन्स ओनली दैट टेक पार्ट इन द केमिकल कॉम्बिनेशन। तो हर जगह जहां पर भी हम कॉम्बिनेशन की बात कर रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि लूज या गेन हो रहा है इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है, कहीं पर हमने प्रोटॉन्स की बात नहीं की है, कहीं पर हमने न्यूट्रॉन्स की बात नहीं की है। ओके, सो इन दिस कंटेक्स्ट See, all the isotopes, they are having the same electrons. अगर मैं इसकी बात करूं तो इन सब में 1 इलेक्ट्रॉन है, अगर मैं इसकी बात करूं तो इन दोनों में 17 इलेक्ट्रॉन्स हैं, इन दोनों में 6 हैं, उन दोनों में 8 इलेक्ट्रॉन्स हैं, तीनों में ऑक्सीजन के आइसोटोप्स में। तो डैट मीन्स आइसोटोप्स ऐसे आपके कंपाउंड हैं जिनमें एटम्स की जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो हमेशा सेम रहती है। Here the chemical properties of all the atoms they will be same, क्योंकि इनमें क्या नहीं चेंज हो रहा है, इनमें इलेक्ट्रॉन्स नहीं चेंज हो रहे हैं जो केमिकल प्रॉपर्टीज में डिफरेंस लाते हैं। ओके, इज दिस क्लियर? सो दे आर हैविंग द सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रोटोन्स बट डिफरेंट नंबर ऑफ न्यूट्रॉन। अब ये इनकी फर्स्ट प्रॉपर्टी हो जाती है। सेकेंड प्रॉपर्टी में हम ये कहेंगे कि दे विल बी केमिकली सेम, सारे के सारे केमिकल रिएक्टिविटी के अकॉर्डिंग सेम है। ओके, दे ऑल आर हैविंग द सेम केमिकल रिएक्टिविटी, द सेम केमिकल प्रॉपर्टीज। और इलेक्ट्रॉन से ही आप चार्ज की भी बात करते हो, सो दे ऑल आर हैविंग द सेम इलेक्ट्रिकल चार्ज ऑल्सो। तो सब में जो इलेक्ट्रिकल चार्ज होगा इट विल बी सेम, ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स का जो चार्ज होगा वो सब में सेम होगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ देयर मास नंबर, दैट विल नॉट डिपेंड ऑन देयर मास। इज दिस क्लियर बेटा?